ओला लावा लगी है माशाल्लाह ठीक मामा दिल खुश थी मामा कसम है अल्लाह की परेशान है तो मैं चढ़ पाने गिलास परेशान हो ना दिल खुश थी घंटा खाने ना बाने रमजान के बाद विच बोले तो सारी सफाई आप की थी ये तो करेंगे तो नूर है में सफाई अच्छा है वो करेंगे लेकिन बस अब इंशाल्लाह हम आगे तो अब घर के भी बहुत बड़ भी अब खोल वो कक्के लेने बुदरे उन्होंने बना देने छोटे छोटे हाँ वो देखो तो ना कक्के ना बना देने क्यों